मैं आपकी मुलाकात करा रहा हूँ ऐसी खूबसूरत हसीरा से जिन्होंने आहिस्ता आहिस्ता आकर सबका दिल चुरा लिया, लेकिन अब ये अपने करियर में एक नया आयाम शुरू करने जा रही है, अपना वेब डेब्यू करने जा रही है। मेरे साथ खूबसूरत सी मिनीषा लांबा जिनकी नई वेब सीरीज कसक आने वाली है, तो वेब की दुनिया में आ चुकी है मिनीषा। तो मिनीषा एक तरह से बोलूंगा फिर से डेब्यू कर रही हैं आप, पहले आपने कई साल पहले यहाँ में डेब्यू किया था बट एक वेब डेब्यू हो रहा है कसक के साथ। जी जी जी, और बहुत ही इंटरेस्टिंग शो है, जैसे आप इन्होंने भी ट्रेलर देखा होगा, इट्स अ शो जो फॉर द फर्स्ट टाइम वी टच अपॉन द टॉपिक ऑफ मर्सी किलिंग, किस सिचुएशंस में समथिंग लाइक दिस जाहिज होता है एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो जब मैंने ये कहानी सुनी थी तो इट रियली स्टंड मी, क्योंकि क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन इज समथिंग आई फील वेरी स्ट्रांगली अबाउट, और आजकल जो हमारे हमारा जमाना है, फाइनली फाइनली नाउ द लॉज आर इन प्लेस। आप सोचो इतने सदियों इतने सेंचुरीज वी हैव लिव्ड वेयर women, you know, have been half your population and have just been subjugated, have not had a voice. Now, finally, laws in developed and developing nations are recognizing rights of women, you know, on a more fundamental level than it was earlier. Like, rights were there, but then your right to live life with dignity, etc., is now a fight that has finally come to the forefront. वेब एज अ मीडियम आपको लगता है कितना, हाउ पावरफुल इज दैट? बिकॉज आजकल एक जमाना था टेलीविजन का, फिल्मों का, वो हमेशा रहेगा, लेकिन वेब जो भी नया मीडियम आया है और खासकर इस लॉकडाउन में जहां लोग ज्यादा वेब कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं, तो डू यू थिंक इट्स राइट टाइम फॉर दिस शो एंड फॉर योर डेब्यू? मुझे लगता है कि व्हाट हैज हैपेंड नाउ इन द पास्ट फ्यू इयर्स, अ ह्यूमन बीइंग्स नीड टू बी एंटरटेन्ड and a human being's need for their attention to constantly be on something interesting and something new is something which is unprecedented. Our human interaction is becoming much less. We are more interested in the next fix we are getting from our smarts, our screens or television. You know, the next high that is coming from entertainment. Yeah. Right? Yeah. So it has been unprecedented the way the human mind is now wired to want entertainment all the time. So in view of that, various OTT platforms are very successful for the very simple reason ki aap agar bus mein ja rahe ho kaam pe to aap apna phone nikal ke ek show baith sakte ho, you know, your 1 hour or 40 minutes doesn't matter now anymore kyunki aap phone pe ek show dekh rahe ho, your lunch hour is spent now on the phone, traveling back is spent. So never before has something like this been possible, and because of this now people are free to watch things at the time that they want to. You know, agar 8 baje ek show aa rahi hai tv pe aur wo dekh nahi pa rahe, wo record kar sakte hain, lekin aap baithe baithe kaam karte hue ya kuch intezar karte hue ek show dekh sakte ho. So this is something that has not been possible in humankind before this, and so then the need for that is constantly creating entertainment and content for people to consume. Yes, I think web wo meet kar raha hai, lekin suna ja raha hai ki kasak ki kahani real life Aruna Shanbhag case se inspired hai, to kitna fact hai aur kitna fiction hai story mein? The case is inspired from a real life incident, but this is not the story of her life. It is inspired by, okay, let's see that this is a situation that has happened. एक औरत के साथ ऐसे हुआ है और उसका फिर 30 साल के लिए ख्याल किया जा रहा है इन दिस कंडीशन. आज के जमाने में उसका क्या हो सकता है? सो दिस इज अ स्टोरी दैट इज बींग एक्सप्लोर्ड, बट इट इज नॉट ऑन हर लाइफ. इट इज नॉट, इट इज बेस्ड ऑन an incident that happened, but it is not based on her life. जी, आपने ये सारी फिल्में की, आपने आया और आप वेब में, तीनों मीडियम्स की क्या-क्या खूबसूरती है और तीनों जो मीडियम्स का कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका निशा? Well, मैं अब थिएटर भी कर रही हूँ, तो that is another that I'm exploring and very happy with. देखो, an actor is an actor. I don't think a medium should matter, because as long as you are acting.
मीडियम जस्ट मीन्स की टेक्नोलॉजी सी एवरी एक्टिंग स्टार्टेड विथ विच इज लाइफ राइट एवरी अदर मीडियम दैट केम आफ्टर दैट वॉज अ रिजल्ट ऑफ टेक्नोलॉजी राइट लेकिन सदियों से जो एक्टिंग हो रही है वो एक स्टेज पे हो रही है और आप ऑडियंस के सामने हो टेक्नोलॉजी हैज नाउ मेड इट कि आप अभी फोन पे भी इंसान को देख सकते हो बट एसेंशियली जो आप कर रहे हो आप एक एक्टर हो आपका जो काम है दैट हैजंट चेंज जस्ट द वे यू आर गोइंग टू रीच पीपल नाउ हैज एम्प्लीफाइड तो जब मुझे पूछते हैं कि फर्क क्या है ये क्या है वो क्या है आई डोंट रियली आई नेवर नो हाउ टू आंसर अ क्वेश्चन like this apart to say ki actor act karega aur jahan bhi bhi aapko acting karne ka mauka milega aapko apne kala rachne ka mauka milega that's good enough yeah yes anyway we want to see more of you lekin ye bataye ki ye lockdown ke jo lamhe jab hum sab qaid ho chuke hain thode abhi relaxation aa gaya lekin pichle 2 mahine se sab log ghar mein qaid the to aapne kya kya kiya how was your lockdown regime kuch naya sikha kya kuch इसने सिखाया जो होल कोरोना इंसिडेंट जो हो रहा है इसको तब फेस कर रहा है वेल मैं वैसे भी एक लॉकडाउन किस्म की इंसान हूँ क्योंकि मैं वैसे भी ज्यादा घर से बाहर नहीं जाती हूँ मुझे घर बैठना अच्छा लगता है मुझे लगता है अभी पूरी दुनिया जो है मेरे माइंडसेट पे आई है जो शांत पे कैसे आप घर पे बैठ सकते हो तो इट्स डेफिनेटली बीन अ वेरी ट्राइंग टाइम फॉर अ लॉट ऑफ पीपल स्पेशली पीपल हु इट्स एसेंशियल कि वो काम पे जाए So it has been extremely challenging. Fortunately for me, mentally I've been fine. I've been exercising, I've been playing with my pets, I have been watching shows and biding my time. Because देखिए, as an actor, आपको बहुत training मिलती है wait करने की, इंतजार करने की आपको बहुत training मिलती है. या तो when you're between roles, when you're not getting work, या फिर set पे भी shot का इंतजार करना. एक इंतजार मतलब इंतजार एक लवर करता है बोलते थे ना इंतजार कर रहे हैं हाँ अपने माशूका से मिलने के लिए वो एक इंतजार करता है और एक्टर इंतजार करता है तो इंतजार करने में मुझे बहुत सी ट्रेनिंग वैसे भी मिली हुई है लाइफ में तो द लॉकडाउन हैजंट बीन इट हैजंट बीन हॉरिबल फॉर मी लेट्स पुट इट दैट तो उम्मीद करते हैं कि लॉकडाउन तो हॉरिबल आपका नहीं रहा लेकिन ये जो नया शो आ रहा है वो जरूर एक यू नो एक रोशनी लेके आए फिर शूटिंग भी शुरू हो रही है आपका शो भी आ रहा है तो एक गुड न्यूज पे हम चाहते हैं ऐसी गुड न्यूज रोज आए तो आपको आपके आने वाले शो के लिए बहुत बहुत बधाई थैंक यू सो मच एंड इसी तरह आप हमेशा हर किसी भी फॉर्म में मनोरंजन करती रहे हमसे बात करने का बहुत बहुत शुक्रिया मिनीषा थैंक यू सो मच थैंक यू Thank you. Bye.